लगभग 2 घंटे के बाद हम लोग स्टेशन पहुंच चुके हैं। तो ये है कटरिया स्टेशन। तो हम लोग सामान वामान सब निकाल चुके हैं। तो फाइनली हम लोग घर पहुंच गए गाइस। और ये देख सकते हैं, ये सब इतना पतंग लिए थे। और ये है 2 पतंग देख सकते हैं, ये हम लोग का छत है। और फिर उड़ाते हैं पतंग। और सबसे पहले बड़ा पतंग उड़ाते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। तो ये है सबसे बड़ी पतंग। हम लोग इसे उड़ाने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत ही देर के बाद, बहुत कोशिश करने के बाद 12 seconds later, 3 days later, 3 weeks later, many months later, 6.5 hours later, 1 eternity later, 2000 years later. फाइनली हम लोग का पतंग उड़ चुकी है। तो बहुत ही देर के बाद हम लोग की पतंग उड़ चुकी है बहुत दूर। तो बस यहीं तक हम लोग का वीडियो था। थैंक यू। लाइक सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए गाइस।